तो दोस्तों पबजी मोबाइल के न्यू अपडेट आने के बाद आप में से कई गेमर का माइक एंड साउंड वर्क नहीं कर रहा होगा। तो दोस्तों आप टेंशन मत लीजिए, इस वीडियो में बताऊंगा कैसे आप इस प्रॉब्लम को इजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको माइक एंड साउंड की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले अपने स्मार्टफोन की सेटिंग में जाना है और वहां जाके आपको DNS सर्च करना है और वहां आपको एक DNS सर्च करने पे प्राइवेट DNS का ऑप्शन मिलेगा। उस ऑप्शन को आपको ओपन करना है। फिर आपको प्राइवेट DNS प्रोवाइडर होस्ट नेम या कस्टम DNS नेम का एक ऑप्शन मिलेगा। उसमें आपको DNS तो आपको प्राइवेट DNS प्रोवाइडर होस्ट नेम या कस्टम DNS नेम को एडिट करके आपको उसमें DNS.google टाइप करके उसे सेव करना है। और DNS को सेव करने के बाद आपको अपने पबजी मोबाइल ऐप को